वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। इस वक्त मैं स्टूडेंट को दावत दूंगा मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन वल्द आबद बशीर। जी ज़ैनुल आबिदीन रेडी हैं तो आ जाएं, शाबाश। आपका भी पहला टेस्ट है, तैयारी है आपकी? अच्छा, होम रो ही है। अच्छा, एक सवाल भी मैंने आपसे पूछना है बेटा। आप मुझे ये बता दें कि ये जो डेस्कटॉप है इस पर ये जो पिक्चर लगी हुई है इसे क्या कहा जाता है? आइकन्स। ये हाँ, ये मुकम्मल जो पिक्चर लगी हुई है वॉलपेपर। पक्की बात है? हाँ ठीक है जी, इसे वॉलपेपर ही कहा जाता है। वेरी गुड। ठीक है, आप रेडी हैं तो फिर बैठें किसी कंप्यूटर पे और देखते हैं कि आप टाइपिंग में हमें क्या स्कोर देते हैं। जी वासिफ, नोट करें, ये भी चेक करें कि हाथ किस तरह से बच्चा रखता है। ये सबसे अहम चीज़ है हमारे लिए। ठीक है, इनके हाथ दिखाएं, फिर दूसरा इनके बोर्ड पर नज़र रखें। क्या चीज़? अच्छा, इसे रीसेट कर दें, कोई बात नहीं। अच्छा ऐसा करें, हम नॉर्मल पे आ जाएं अभी। यस, अभी जो है वो, ताकि उसी टाइम में हम इसे ख़त्म कर पाएँ। नॉर्मल पे एक दफ़ा लिख दें, पता चल जाएगा हमें। अबू बकर 47। यस यस, ठीक है, बेहतर है, पहले से बेहतर है। लेकिन कहीं 50 से ऊपर ले जाओ ना आप, तो ये सबसे अच्छी बात है। इसमें हमारे नंबर भी पूरे हो जाएंगे और क्वालिफाई भी कर जाएंगे आप। यस जी, बोर्ड फोकस करें, ख़त्म होने वाला है। हाथ नहीं सही रखे जा रहे? अच्छा, दिखाएं तो करीब से जाके, थोड़ा सा कैमरे में दिखा दिया करें। अच्छा, क्या स्कोर है जी? 36 स्कोर है। मिस्टेक्स भी बोल दें। 16। टाइम भी 53 सेकंड। ठीक है जी, आ जाएं जी, मेरे पास आ जाएं। ठीक है बेटा, पास तो आप हो गए हैं ज़ैनुल आबिदीन। 30 से ऊपर आपका स्कोर गया है, लेकिन कंप्लेन ये है कि हाथ नहीं सही रखे हुए आपने। हाथ कैसे रखे जाते हैं भला? दिखाएं तो कीबोर्ड पे, यहाँ हाथ रख के दिखाएं ऐसे। हाँ हाँ ठीक है, ये तो अभी तो सही रखे हैं, लेकिन काम करते वक्त शायद जो है वो ये कोई मिस्टेक जो है वो होती हो। उंगलियां तकरीबन जुड़ी रहनी चाहिए इसके साथ साथ, क्योंकि सारे कीबोर्ड के ऊपर हमने प्रैक्टिस करना होती है। लेकिन फिर भी वेल डन, ठीक है, पहले से जो है वो इम्प्रूव हुई है। मैं टेस्ट आपका जो है वो पहले भी देख रहा था। ठीक है, शाबाश मेरा बेटा। नहीं, स्कोर अनाउंस कर दें जी, एक मिनट रुक जाएँ। स्कोर आपको बेटा मिल रहे हैं 15-25 में से, यहाँ पर जो हमारा पैरामीटर है उस हिसाब के साथ। फिर फाइनल देखते हैं कि ये कितने बनते हैं। अभी आपके बाकी टेस्ट मज़ीद पड़े हुए हैं। शाबाश मेरा बेटा। नेक्स्ट कोई बच्चा है तो उसे भेज दें जी। ठीक है जी, थैंक यू, शुक्रिया।